Today we are discussing Xbox's major fix, PlayStation 5's rumors, Pubg's latest information and Fauji's new record. So guys, अगर आपको इन टॉपिक्स के बारे में जानना है लेटेस्ट इंफॉर्मेशन तो ये वीडियो आखिर तक देखिए। एंड अगर आपको ये इंफॉर्मेशन थोड़ी बहुत अच्छी लगती है तो गाइस क्लिक दैट रेड कलर का बटन, सब्सक्राइब करके जाइए। और अगर आप यहाँ तक पहुँच ही गए हो तो डू लाइक एंड कमेंट, लेट मी नो व्हाट यू थिंक ऑफ दिस वीडियो। तो बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो लेट्स स्टार्ट विद एक्सबॉक्स। सो Xbox रिलीज होके ऑलमोस्ट 3 वीक्स हो गए हैं एंड मेनी पीपल हैव स्टार्टेड रिपोर्टिंग द इश्यूज एंड माइक्रोसॉफ्ट ने कंफर्म किया है कि इट्स वर्किंग ऑन अ मेजर फिक्स। सो एक्स सीरीज में एक मेजर फिक्स है जिसके बारे में माइक्रोसॉफ्ट ने कंफर्म किया है कि एक इशू है एंड दैट इशू इज द ऑप्टिमाइजेशन। बहुत सारे लोगों ने ये कंप्लेन किया है कि PlayStation 5 एंड Xbox जब दोनों पे सेम गेम खेल रहे हैं, द क्वालिटी ऑफ गेम इज बेटर ऑन PlayStation 5 एंड इट इज नॉट ग्रेट व्हेन प्लेइंग ऑन Xbox। सो माइक्रोसॉफ्ट ने ये बात बोली है कि द रीजन बिहाइंड दिस इज द गेम ऑप्टिमाइजेशन एंड उन्होंने ये भी बताया है कि द क्वालिटी ऑफ गेम इज डिग्रेडिंग बिकॉज द टाइटल्स में कोई बग्स या इश्यूज हैं, उन वजह से ये गेम्स उतना अच्छा कर नहीं रहे हैं। एंड माइक्रोसॉफ्ट ने ये भी कंफर्म किया है कि दे आर वर्किंग विद द टाइटल्स एंड दे आर गेटिंग दिस फिक्स्ड। सो लेट्स मूव ऑन टू PlayStation 5। PlayStation 5 इंडिया में कब रिलीज होगा अभी तक पता नहीं है, सोनी ने अभी तक कोई डेट दी नहीं है, बट ग्लोबली अभी भी स्केरसिटी चल रही है। PlayStation 5 का शॉर्टेज अभी भी चालू है एंड अंदर की खबर ये है कि शायद बिकॉज ऑफ द हॉलिडे सीजन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द कंसोल इज गोना टेक अ हिट, शायद यहाँ पे कम हो। एंड एक मेजर न्यूज आउटब्रेक है जहां पे बताया जा रहा है कि शायद जो भी कंसोल्स अभी तक मार्केट में हैं वही रहेंगे, एडिशनल कंसोल्स मार्केट में नहीं आएंगे। मैन्युफैक्चरिंग शायद स्टार्ट होगा इन द लास्ट वीक ऑफ दिसंबर एंड दे विल बी अवेलेबल इन द मार्केट बाय द फर्स्ट वीक ऑफ 2021। ये रूमर है, अभी तक कोई इंफॉर्मेशन कंफर्म नहीं की है सोनी की तरफ से, दिस इज स्टिल अ रूमर। कंफर्मेशन आते कि मैं आपको बता दूंगा इन अ वीडियो। So let's move on to PUBG. PUBG इंडिया का स्टेटस अभी भी अननोन है बिकॉज मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने अभी तक कोई मीटिंग नहीं की है PUBG कॉर्पोरेशन के साथ। एंड जब तक ये मीटिंग होगा नहीं, इंडिया में गो या ग्रीन फ्लैग मिलेगा नहीं PUBG कॉर्पोरेशन को स्टार्ट करने के लिए। सो व्हाट आर दे डूइंग? दे हैव टर्न टू PUBG कोरियन वर्जन एंड दे हैव स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग। सो बेसिकली एक वर्ड है, एक टर्मिनोलॉजी होता है स्क्रीमिंग। सो यहाँ पे उसका मतलब होता है कि डिफरेंट कंट्रीज से लोग पार्टिसिपेट करते हैं एज इंडिविजुअल प्लेयर्स और टीम्स एंड दे डू इट, दे प्रैक्टिस इट एंड दे टेक इट आउट। एंड यही हो रहा है PUBG प्लेयर्स के साथ। दे हैव स्टार्टेड स्क्रीमिंग एंड आई थिंक दे आर डूइंग इट। तब तक होगा ये जब तक इंडिया में PUBG वापस से चालू नहीं होगा। मे बी दे आर गेटिंग देमसेल्व्स रेडी एंड दिस इज व्हाट दे आर डूइंग अभी। अपार्ट फ्रॉम दैट ये भी बात आ रही है कि PUBG ग्लोबल वर्जन 1.2 बीटा ये भी शायद रिलीज हो जाएगा एंड इट वुड बी मेड अवेलेबल, बट अभी तक ये कंफर्मेशन आया नहीं है। अगर आता है तो मैं आपको बता दूंगा एक वीडियो में। सो लेट्स मूव ऑन टू फौजी एंड फाइनली फौजी ने वो मार्क रीच कर लिया है जिसका स्पेक्यूलेशन था एंड दे हैव फाइनली मेड इट 2 million pre-registrations and this is the first pre-registration which has even crossed 2 million। यहाँ पे इनिशियली उन्होंने एक रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया था जब 1.06 मिलियन हुआ था 24 hours of launching the pre-registration and this was itself a record and अभी 2 million हो गया है and that is something significant। मैंने आपको पहले भी बताया था कि फौजी के बारे में जब भी कोई न्यूज़ आएगी वहाँ पे रिकॉर्ड्स की बात ज़रूर होगी। सो गाइस इतना था इंफॉर्मेशन। मैंने आपको Xbox के बारे में बताया, मैंने आपको PUBG के बारे में बताया, मैंने आपको PlayStation 5 के बारे में बताया एंड फाइनली मैंने आपको बताया कि फौजी का क्या स्टेटस है। सो गाइस अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाइए एंड ऑल्सो गाइस अगर आपको कुछ कहना है तो डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। सो गाइस दैट इज द वीडियो। अगर आपको कुछ भी बोलना है तो यू कैन ऑल्सो टॉक टू मी ओवर इंस्टाग्राम का लिंक है इन द डिस्क्रिप्शन। आप मुझे पिंग करके डायरेक्टली बात कर सकते हैं अगर कुछ है तो। सो गाइस आई विल बी बैक विद अनदर वीडियो ऑन दिस टॉपिक। तब तक के लिए बाय।